लेवरेज के इस्तेमाल से ज्यादा कमाना फ़ॉरेक्स बेसिक्स कोर्स के तीसरे सबक में खुश इस सबक में आप सीखेंगे लेवरेज को कैसे इस्तेमाल करें और अपनी बाकायदा सरमाकारी से 500 गुना ज्यादा कैसे कमाया जाए मार्जिन क्या होता है और क्यों आप मार्जिन कॉल और स्टॉप आउट जैसी चीज़ों का तजुर्बा नहीं करना चाहेंगे अपनी एक्विटी का हिसाब कैसे करें और ये इतना अहम क्यों है लेवरेज का इस्तेमाल कैसे किया जाए पिछली दहाई के दौरान बहुत से बड़े मुआशी वाकयात हुए जो पर बड़े पैमाने पर असरअंदाज हुए मिसाल के तौर पर जनवरी 2015 में एस के हैरत अंगेज इकदाम की वजह से जिसे बाद में फ़्रैंक गडन का नाम दिया गया स्विस फ्रैंक यूरो के मुकाबले में मिनटों में 30 के करीब बढ़ गया अक्टूबर 2016 में रातों रात ट्रेडिंग के दौरान अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में पाउंड स्टर्लिंग सेकंड्स के अंदर 9 फीसद गिर गया इस वाकये को फ्लैश क्रैश का नाम दिया गया इस तरह के वाकत बहुत कम वक्त में ट्रेडर्स को बहुत बड़ी रुकूम कमाने का मौका देते हैं लेकिन आमतौर पर करेंसी कोड्स में तब्दीली बहुत मामूली होती है फॉरेक्स से खातिर खा रकम कमाने के लिए आपको अपने जतीी फंड से एक बहुत बड़ी रकम की सरमाकारी करने रिस्क मैनेजमेंट के तमाम असूलों को नज़रअंदाज और अगले बड़े माशी वाके का इंतजार करना पड़ेगा खुशकस्मती से जब भी आप ऑर्डर खोलते हैं तो आपका ब्रोकर आपको लेवरेज की पेशकश करता है लेवरेज एक ऐसा कर्ज है जो आपकी बुनियादी सरमायाकारी को बढ़ाता है आपका ब्रोकर ऑर्डर खोलते ही आपको लेवरेज फराहम करता है लेवरेज को तनासुब में बयान किया जाता है अगर लेवरेज एक बटा दो हो तो इसका मतलब यह है कि आप अपनी बुनियादी सरमायाकारी से दो गुना बड़ी पोजीशन ले सकते हैं एक बटा सौ लेवरेज से सौ गुना बड़ी पोजीशन खोली जा सकती है ऑक्टा एफेक्ट्स लेवरेज की वसी रेंज पेश करता है आप अपनी महारत और असासों के हिसाब से जिन पर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं इसे एक बटा पाँच सौ तक सेट कर सकते हैं फ़र्ज करें कि आपके ट्रेडिंग बैलेंस में दो हज़ार अमरीकी डॉलर हैं और आप बगैर लेवरेज के इससे अमरीकी डॉलर जापानी जन में सरमाया कैरी करना चाहते हैं इससे आप पेयर के दो माइक्रोलॉट में ट्रेडिंग कर सकते हैं आप एक सौ दस इशारिया आठ सात दो की कीमत पर खरीदारी का ऑर्डर खोलते हैं और ट्रेड को तकरीबन सैंतीस घंटों तक रखने के बाद एक सौ बारह इशारिया चार आठ दो पर बंद कर देते हैं इस वक्त के दौरान कीमत में एक सौ इकसठ पिप्स का इजाफा हुआ है इस केस में एक पिप की कीमत सिर्फ इशारिया एक आठ अमरीकी डॉलर है इस तरह आपने अठाईस इशारिया नौ आठ डॉलर कमाए हैं अपनी बुनियादी सरमायाकारी से इतने मुख्तर वक्त में डेढ़ फीसद मुनाफा हासिल करना मुनासिब है लेकिन आइए देखते हैं कि एक बटा पचास लेवरेज का फायदा उठाते हुए आप इस ट्रेड से क्या हासिल कर सकते हैं आप अपने 2000 अमेरिकी अमरीकी डॉलर की बुनियाद पर एक लाख अमेरिकी डॉलर का सरमाया रखते हैं ये आपको अमरीकी डॉलर जापानी यन के फुल साइज लॉट में ट्रेडिंग का अहल बनाता है पेयर के हर पिप की मालियत अब नौ इशारिया सिफर नौ डॉलर है एक सौ इकसठ पिप्स बनाने की सूरत में आप एक हजार चार सौ तिरसठ डॉलर कमाएंगे लिहाजा आप अपने बैलेंस में पचहत्तर फीसद इजाफा करके तीन हजार चार सौ तिरसठ डॉलर तक बढ़ाते हैं आप लेवरेज से फ़ायदा उठाकर सिर्फ फॉरेक्स मार्केट में इस तरह के मुतासर कतायज हासिल कर सकते हैं ताहम खतरा को ना भूलें अगर आप अपनी अमरीकी डॉलर जापानी जन ट्रेड में एक सौ इकसठ पिप्स खो देते हैं तो आपको एक हज़ार चार सौ तिरसठ अमरीकी डॉलर का नुकसान होगा और आपका बैलेंस कम होकर पाँच सौ सैंतीस अमरीकी डॉलर रह जाएगा बुलंद सतह की लेवरेज इस्तेमाल करके आप फौरन अपना ट्रेडिंग अकाउंट बैलेंस दुगना कर सकते हैं लेकिन मुखालिफ नतीजे की सूरत में इतनी ही तेजी से आपके ट्रेडिंग अकाउंट फंड्स सिफर भी हो सकते हैं इसी वजह से इससे कता नज़र कि आप मुमकिन तौर पर कितना कमा सकते हैं आपको एक ही ट्रेड में अपने फंड्स का खातिर खा हिस्सा नहीं लगाना चाहिए ट्रेडिंग की दुनिया में आप अक्सर सुनते हैं कि लेवरेज एक दो धारी तलवार है आपके फंड्स की मुनासिब तकसीम को रिस्क मैनेजमेंट कहा जाता है और आप इसके बारे में हमारे अगले इस्बाक में सीखेंगे मार्जिन और मार्जिन कॉल आपको लेवरेज देने के लिए आपके ब्रोकर को इस बात का यकीन होना जरूरी है कि आप ट्रेड के किसी मुमकिन नुकसान को पूरा करने के अहल हैं मार्जिन आपके ट्रेडिंग अकाउंट की वो मखसूस रकम है जो नई पोजिशने खोलने और पिछली ट्रेड्स को जारी रखने के लिए जरूरी है एक बार ऑर्डर खोलने के बाद आपका ब्रोकर आपका ऑर्डर खत्म होने तक मार्जिन को कंट्रोल करेगा और अगर आप नुकसान उठाते हैं तो खतरा आपके कर्ज लिए हुए लेवरेज को नहीं बल्कि मार्जिन को होता है आइए नजर डालें कि मार्जिन की जरूरत का हिसाब कैसे लगाया जाता है याद रखें जब हमने एक बटा पचास लेवरेज के साथ एक लॉट साइज का ऑर्डर खोला तो मार्जिन दो हजार डॉलर के बराबर था जो बैलेंस में मौजूद कुल रकम थी लिहाजा हम इस ऑर्डर को बंद किए बगैर नया ऑर्डर नहीं खोल सकते लेकिन अगर हम एक बटा पचास लेवरेज के साथ एक मिनी लॉट यानी दस हजार डॉलर ट्रेड करते हैं तो इतने हजम वाली ट्रेड्स को कंट्रोल करने के लिए हमें सिर्फ 200 डॉलर की जरूरत होगी इस तरह हम बाकी 1800 डॉलर को मजीद ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं लेवरेज को तनासुब, जबकि मार्जिन को फीसद में जाहिर किया जाता है अगर आप लेवरेज एक बटा पचास मुकर करते हैं तो मार्जिन ऑर्डर के हजम के दो फीसद के बराबर होगा और अगर आप लेवरेज एक बटा सौ मुकर तो मार्जिन ऑर्डर के हजम के एक फीसद के बराबर होगा लेवरेज के तनासुब की तरह मार्जिन की शराय करेंसी के मुख्तलिफ पेय के लिहाज से मुख्तलिफ होती हैं। एक्विटी फर्ज करें आपने मिनी और माइक्रो लॉट की ट्रेडिंग करने का फैसला किया और बहुत सारे ऑर्डर्स खोले बहुत अच्छे लगता है इनमें से कुछ आपके हक में हैं और अभी आप ये ऑर्डर बंद करके मुनाफा हासिल कर सकते हैं ताहम कुछ ट्रेड्स में आपको मुमकिन तौर पर नुकसान हो सकता है अगर आप अपना बैलेंस देखें तो ये अब भी 2000 डॉलर के बराबर होगा क्योंकि जब तक आप अपने तमाम खुले हुए ऑर्डर्स बंद नहीं करेंगे ये तब्दील नहीं होगा लेकिन आप अपनी खुली पोजीशनों के कुल नतज को किस तरह ट्रैक कर सकते हैं अपनी ट्रेड्स के मुकम्मल नतज जानने के लिए आपके लिए अपने अकाउंट की एक्विटी की निगरानी जरूरी है अकाउंट एक्विटी में आपके अकाउंट का बैलेंस और आपकी खुली पोजीशनों का हासिल करदा फ्लोटिंग मुनाफा या नुकसान शामिल होता है आइए देखते हैं कि आपके पास क्या है ऐसा लगता है कि आपकी मुंतब हमत काम कर रही है और कामयाब ऑर्डर से आपका मुनाफा आपके नाकाम ऑर्डर्स के अखराज से ज्यादा है हमेशा अपनी एक्विटी और मार्जिन की सतह पर नजर रखें मार्जिन की सतह से पता चलता है कि आपकी एक्विटी आपके खुले ऑर्डर्स की सपोर्ट के लिए काफी है या नहीं अगर आपकी एक्विटी तमाम खुले हुए ऑर्डर्स के लिए दरकार मार्जिन से कम हो जाए तो आपको मार्जिन कॉल आएगी जब भी आप नया ऑर्डर खोलते हैं तो इस बात को यकीनी बनाएं कि आपका मार्जिन लेवल 500 फीसद या इससे जायद हो अपने मार्जिन की सतह को तकरीबन 1000 फीसद पर रखना एक अच्छा अमल है इस तरह आप खुले ऑर्डर को बरकरार रख सकते हैं चाहे मार्केट आर्जी तौर पर आपकी पेशकोई के बरक्स हो आप मार्केट के रुझान के बदलने का इंतजार कर सकेंगे और नुकसान में जाती हुई ट्रेड को बंद करने से बच जाएंगे अगर आपका मार्जिन लेवल 100 फीसद से नीचे हो जाए तो आप खतरे के जोन में दाखिल हो जाएंगे आपके मार्जिन की सतह 25% फीसद तक आने के बाद और इससे पहले कि आपका अकाउंट बैलेंस इस मकाम तक पहुंच जाए जहां वो आपके मुमकिना नुकसान को पूरा न कर सके मार्जिन कॉल शुरू हो जाती है एक बार ऐसा होने के बाद आपको या तो एक्विटी बढ़ाने के लिए अपने अकाउंट बैलेंस को बढ़ाना होगा या पोजीशन बंद करके नुकसान पूरा करना होगा अगर आप मार्जिन कॉल के बाद अपने बैलेंस में इजाफा नहीं करते हैं तो 15% फीसद मार्जिन की सतह पर स्टॉप आउट शुरू हो जाएगा और आपके ऑर्डर खुद ब खुद बंद हो जाएंगे इस तरह आपका ब्रोकर आपको उन मुमकिन नुकसान से बचाता है जिनका आप अपनी सरमायाकारी से अहाता नहीं कर सकते हैं ऑक्टा एफेक्ट्स बैलेंस प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करता है ताकि आप वॉलेटाइल यानी इंतहाई उतार चढ़ाव वाली मार्केट में ट्रेडिंग करते हुए भी अपनी बुनियादी सरमाकारी से ज्यादा का नुकसान न करें मार्जिन कॉल और स्टॉप आउट की एक अमली मिसाल यह है नेगेटिव बैलेंस प्रोटेक्शन की वजह से ट्रेडर से मनफी सत्र इशारिया छः सिफर अमरीकी डॉलर वसूल नहीं किए जाएंगे ऑक्टा एफेक्ट्स पर ट्रेडिंग कैलकुलेटर का इस्तेमाल करते हुए आप सीख सकते हैं आपके मुंतब करदा करेंसी पेयर और लेवरेज के तनासब के लिए तजवीज़ करदा मार्जिन क्या होगा यह हर करेंसी पेयर की पिप वैल्यू भी बताता है मिसाल के तौर पर अगर आप एक बटा पचास लेवरेज के साथ यूरो यूएस डॉलर में एक फुल साइज लॉट की ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपका मतलूबा मार्जिन तेईस सौ उन्नीस इशारिया एक आठ डॉलर होगा यूरो यूएस डॉलर के केस में कैलकुलेटर यूरो यूएस डॉलर की एक फुल साइज लॉट की एक पिप की कदर दिखाता है जो दस डॉलर है हमने इस सबक से जो सीखा उसका खुलासा यह है कि लेवरेज के जरिए आप बुनियादी रकम से कई गुना बड़ी मकदार में ट्रेडिंग करने के काबिल हो जाते हैं यह आपके मुनाफे में कई गुना इजाफा कर सकती है लेकिन आपके खतरात को भी कई गुना बढ़ाती है लेवरेज तनासुब में जाहिर की जाती है मार्जिन अकाउंट में मौजूद वो रकम है जो आपके लेवरेज वाले खुले ऑर्डर्स को बरकरार रखने के लिए जरूरी है मार्जिन आपकी ट्रेड से ब्रोकर को पहुंचने वाले मुमकिना नुकसान को पूरा करता है मार्जिन कॉल आपके ब्रोकर की जानिब से एक नोटिस है जो आपको तब दिया जाता है जब नुकसान आपके मार्जिन से ज्यादा होने के करीब हो जब आपको मार्जिन कॉल आ जाए तो आपको अपनी ट्रेड खसारे के साथ बंद कर देनी चाहिए या अपना मार्जिन बढ़ाने के लिए अपने अकाउंट में इजाफी फंड्स जमा करवाने चाहिए जब आपके नुकसान आपके मार्जिन के बराबर हो जाए तो स्टॉप आउट खुद बखुद आपकी ट्रेड बंद कर देता है ये आपके अकाउंट को मनफी होने से बचाता है अगले सबक में आप सीखेंगे कि कैंडलस्टिक चार्ट को कैसे पढ़ा जाता है और ट्रेडिंग के लिए कौन सा टाइम फ्रेम मुंतखब करना चाहिए